अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ये हैं खूबसूरत से परिंदे जिन्हें ना खुराक की फ़िक्र न रहने का डर। अगर इंसान को खूबसूरत ज़िंदगी गुजारनी है तो इनकी मिसाल हम सबके सामने है। ना तो ज़्यादा खुराक इकट्ठी करते हैं, दिन भर खाया, शाम को आराम से अपने घोंसले में जाके सो गए, सुबह फिर चल दिए, जहाँ नसीब मिला वहाँ खा लिया। खुशहाल खूबसूरत ज़िंदगी गुजारते हैं ये परिंदे। इंसान ख्वाहिशों के पीछे अपनी ज़िंदगी को तबाह व बर्बाद कर देता है। हमें इनसे ही मिसाल लेनी चाहिए, इनसे ही सबक सीखने चाहिए। ये कितनी अपनी प्यारी ज़िंदगी गुजारते हैं, कितने क्यूट और कितने प्यारे। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो यूट्यूब को सब्सक्राइब करें।